बाद हम क्या करने वाले हैं, आयरन सल्फ्यूरिक एसिड के साथ जब रिएक्ट करेगा फेरस सल्फेट और हाइड्रोजन गैस लिबरेट करेगा। तो हाइड्रोजन गैस का टेस्ट करने वाले हैं, पॉप साउंड करके जो पड़ता है उसके बाद हम लोग देखने वाले हैं। तो हमने यहाँ क्या ले लिया है, सल्फ्यूरिक एसिड ले लिया है और आयरन नेल, साफ सुथरा आयरन नेल इसमें डाल देंगे आराम से, ठीक है। तो दिखाओ रिएक्शन हो रहा है। ये जो गैस का बबल्स दिख रहा है वो क्या गैस है, हाइड्रोजन गैस है। तो इसको हम कुछ देर कलेक्ट करने के लिए छोड़ते हैं, ठीक है। हुआ ना आवाज।